एक मस्जिद के दीवार के अंदर एक सांप रहता था जो नमाज पढ़ते हुए लोगों को बड़ी गौर से देखता था। जिसे देखने के बाद उसके मन में ख्याल आया कि नमाज में इतनी ही शक्ति है तो क्यों ना मैं नमाज में भाग लेकर स्वर्ग की प्राप्ति करूं। उसके बाद क्या था, वह दीवार से निकलकर नमाज के लिए वह चल पड़ता है और नमाज में अपनी लाइन लगाता है। जिसके उसके देखने के बाद एक आदमी उसे लाठी डंडों से पीटने लगता है। जिसके बाद वह जान लेकर भागता है। उसके अगले दिन वह एक मंदिर में जाता है और मंदिर में जाके वह शिवलिंग के ऊपर लिपट जाता है। जिसके बाद पंडित जी उसको देखने के बाद उसे पूजा किया जाता है और उसके ऊपर दूध चढ़ाया जाता है। उसके बाद सांप सोचता है कि शिव जी के अंदर इतनी शक्ति है। तो दोस्तों, अगर आप भी हर हर महादेव के फैन हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख दीजिएगा।